जिला बडगाम में जहां पर भी नजर पड़ती है सिर्फ और सिर्फ ईंट के भट्ठे दिखाई देते हैं। स्टेट पोल्यूशन कंट्रोल कमेटी और डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन बडगाम के एदाद व शुमार के मुताबिक कश्मीर में कुल 282 ईंट के भट्ठे चल रहे हैं, जिनमें 232 जिला बडगाम में मौजूद है। अगर देखा जाए तो इन्हीं भट्ठों की वजह से कहीं न कहीं यहाँ के माहौल पर बुरा असर पड़ता है। पेड़ पौधों को काटना, जमीन को बंजर बनाना, ये आलूदा माहौल की निशानियाँ हैं। लेकिन इस 20वीं सदी में भी कुछ ऐसे लोग हैं जो आबो हवा और इर्द गिर्द के माहौल को तबाह और बर्बाद करने के बजाय खुशगवार बनाते हैं। पेड़ पौधों को काटने के बजाय दरख्तों को लगाने और सोने जैसी जमीन को बंजर बनाने की जगह जरखेजी को तरजीह देते हैं। बात कर रहे हैं हम डॉक्टर इकबाल साहब की, जो श्रीनगर के रहने वाले हैं, जिन्होंने जिला बडगाम के गांव चारंगाम बीरवा में जमीन खरीदी जो ईंट के भट्ठों की वजह से बंजर बन गई थी। उन्होंने इस जमीन पर ऑर्गेनिक तरीकों से सब्जियां उगानी शुरू कर दी और पेड़ पौधे लगा दिए। चारंगाम जिला बडगाम से तकरीबन 15 किलोमीटर दूर है। वाटर सप्लाई तक पाने लकट वन गई बड़ ना जुलास मज योर रचित गन 50 डिग्री टेम्परेचर तो यीजो जून जुलास मज अत मज 50 डिग्री कम यू कैन नॉट एंटर जून जून जुलाई सब्सिडी पर लेटेस्ट सप्लाई आप सप्लाई कर पाने पे कोर्स कनेक्ट यह छकन पाने यह पाने छकन यह मेंटेन कर ना कोर वन चालू ये पकना जमीन ज़ास मज तो बह नबर आई एम ए सीनियर ENT सर्जन बस नब्रे सऊदी प्रोफेशनस मज तौर आस तो वो जमीन बेकार बिहित तो मे दोप ना करो तान भट्ट ये पोल्यूशन तूफान सो अस को डिसाइड क्या करो स्टार्ट ये जमीन हान करो आबाद एंड मोर वी आर डूइंग इट यह गो वरियस मज तुम त्रो पानी नजर कितना अच्छा है हमारे पास सक सब्जी अस गर वातान एंड इट्स ऑर्गेनिक अच्छा कहीं त्रो नजर गो कूत स्टैंड बाय अम कम खेव गम तुर फिक्र I think this is 1,000 times better than that bricks. We are trying to change. You know, कोई चीज़ ये कैसे ये थे बच्चन चेज़ करें रिक्वेस्ट, तिमन चेज़ रिक्वेस्ट कर ये त्रे तो ड्रग्स, हम बलाय मन नहीं तो अगर लोग भी ज़मीन उनके चो सारी मदद कर, हॉर्टिकल्चर वर्ल्ड चिट करें, एग्रीकल्चर वर्ल्ड, खुशी एग्रीकल्चर डायरेक्टर डॉक्टर इकबाल सब से लवली पर्सन, या इमन चो मुझपर सब आए थे ब्यूरो, he is a lovely person. और जब हम उनको कुछ बोलते हैं दे कम दे गाइड अस कर चीज सुन यू कैन अर्न लॉट ऑफ मनी फ्रॉम दिस तो खिच तो शामन हकान नबरी हकान कह नीर बिकॉज ऑफ दिस पोल्यूशन यह बड़ बार बेमार यस रूद पीपल आर सफरिंग युस टॉक्सिक कह छाति खतर एलर्जी खतर बट खत्म थवान बेमार नॉर्मल इंसान खत्म ग यह मकले जमीन ये गोच कूत त्रावान ये वनकस जरूरत सिर्फ यह षुनमुत बटन जमीन तबाह कर मगर मुझे लोग छोटे पैमाने पर बड़े पैमाने पर नहीं है। हमने भेजे सब्जी, हमने बेरो भेजा दुकानों वालों को, हमने श्रीनगर में भी भेजा है बट नॉट इन दैट स्मॉल अमाउंट में अच्छे टेंट अत लगित हाई टैग लगित मतलब सानी वो 3 रेत ब्रोट ये नब्र ना 3 रेत ब्रोट कर बह थल तैयार मगर वी आर इन अ लर्निंग स्टेज तो इसमें वह माई प्रोफेशन आई हैव टू गो फ्रॉम वन प्रोफेशन टू द प्रोफेशन बह जानी बट वी आर गोइंग गो इंशाल्लाह इन हाई स्केल वो मटन कत वो कूत वनकस एग्रीकल्चर वर्ल्ड ऑर्गेनिक खतर वनकस दिवान वी आर डूइंग अकॉर्डिंग टू देम पान यही कर अगर कुछ जाए चुम बस कुल सन मोस्टली वर्म कंपोज तो बे गुह कर बे सावज मैंगन वी आर यूजिंग दैट डॉक्टर सबन ओडे मंगोमुत यम ना मान खास ये बलगेरिया डून कुल ना कश्मीर मन तीत खास
कह चीज़ यमुक डोन सह कागजी ब्या गो मिसाल कश्मीरी डोन गो मन कागजी मगर तूत कागजी कहें और यमिच गूज बिल्कुल शीन की तरफ इत शीन गो दम वरिया चलान त्रेम वरिया इंशाल्लाह ये फसन ये त्रोम रूट त्रोमुत असल पे वो त्रेम वरिया ये फसल ये मान दम वरिया पकान यमुक शूट ये लंगत त्राम यमन मज नई वरी इंशाल्लाह फसल हसा मान डून कुलन सतन कोर्मुत बे मान ूट कुलन सतन बे मान एग्रीकल्चर सब्जी सतन कर यह सोलर सिस्टम क्या आब खतर यह बेनिफिट क्या ट्यूबवेल ये पे चलान क्या यह मान ये पे पकान सोरे आबुक सिस्टम ये पे ये मज डिपार्टमेंट दिवान मशवर क्या अगर तुम करो सब्जी सत करो या बागन सरान तुम क्या करो तुम मान ये मदद तुम कर मिसाल रस मान हेल्प कर ऑलरेडी स्टोर रोजान दुत स्विच आब खोत आब लोग सब्जी स्विच कर बंद आब गो बंद